सौदा का मंजर इस प्रकार का है कि जो कल रात देवाल और आपके बसु केदार क्षेत्र में बादल फटने की घटना हुई है, इस घटना से जो कर्ण ऋषिकेश बद्रीनाथ नेशनल हाईवे है, हाईवे पे एकदम पानी आ गया है। ये देखिए, ये जो सिरो बगड़ से पहले जो टापू है, जो यहाँ पे गोवा बीच नाम से एक वो चल रहा था, यहाँ की हालत देखिए। बीच